अगर आपने गलती से एरोप्लेन में ये 3 शब्द बोला तो आपको 25 साल की जेल हो सकती है, मजाक से हटके, और लास्ट वाले से तो उम्र कैद हो सकती है। नंबर 3, अगर आपने प्लेन में मजे मजे में बॉम्ब बोल दिया तो उसके बाद आप अपने घर नहीं सीधा मामा घर जाओगे, यानी कि जेल में, और अच्छा खासा अमाउंट फाइन में देना पड़ेगा। नंबर 2, अगर मजे मजे में आपने प्लेन में किसी को बोल दिया है कि आई एम दी टेररिस्ट, तो फिर अपनी पीठ मजबूत कर लेना, क्योंकि पहले तो पुलिस मारेगी, उसके बाद मामा के घर यानी कि जेल में। और लास्ट वालों को देखने से पहले अगर तुम कभी जेल नहीं गए हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो अपने घर से ये वीडियो को देख रहा है, जेल से नहीं। नंबर 1, गलती से प्लेन में हाईजैक वर्ड यूज मत करना, नहीं तो आप 25 साल तक हाईजैक हो जाओगे जेल में। वैसे आपको प्लेन ज्यादा पसंद है या ट्रेन?